हेलो एवरीवन, वेलकम बैक आर फारूकी। तो कैसे हो आप? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो न्यू फिर से एक रिक्वेस्ट आई है और ये न्यू चैलेंज है। और इससे ना मेरे पास बहुत सारे ये चैलेंज आए थे, बहुत सारे मतलब कब से आ रहे थे और मैं इग्नोर पे इग्नोर कर रही थी। मैं सोची कैसे करूँ कैसे करूँ, काफ़ी ज़्यादा टफ है। मुझे सोच के भी हंसी आ रही है ये चैलेंज के बारे में। मैं फर्स्ट बार ऐसा कुछ ट्राई करने वाली हूँ और ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आप लोग एंड तक देख के जाना। ठीक है, तो मैं सोच रही हूँ मैं कैसे आप लोग के साथ शेयर करूँ ये चैलेंज। और ये मेरे लिए टफ है और ऐसा कुछ मैं फर्स्ट बार ही ट्राई कर रही हूँ। तो मैं बहुत बोलती थी ना मैं बहुत ज़्यादा कि न्यू चैलेंज दो। इसके कारण ये चैलेंज मुझे मिला है। और ये चैलेंज ये है नो सीजनिंग चैलेंज है। तो मुझे ज़बरदस्ती का सर्दी बुलाना है, ये बोली। अब पता नहीं कैसे मैं करूँगी, मुझे समझ में भी नहीं आ रहा। तो मैं देखती हूँ मैं कितनी दफ़ा छींकती हूँ, खुद से जान मुझ के बुलाती हूँ। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी फ़नी होने वाला है ये चैलेंज। तो आई होप कि आपको अच्छा लगे वीडियो। अगर अच्छी लगे ना तो लाइक कर देना और वीडियो को अंत तक देखना। ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ठीक है, तो मेरे पास कुछ मैं इसकी तैयारी करके बैठी हूँ। कुछ वुडन स्टिक ली हूँ मैं और कुछ टिश्यू पेपर ली हूँ। और मैं सोच के भी मुझे अजीब आ रही है, मैं मतलब वियर्ड सा लग रहा है मैं कैसे करूँगी, बट ट्राई करती हूँ। ये रहा। 1 2 3, ठीक है। और 3 तक की रो मैं स्टार्ट करती हूँ। मुझे अभी सही आ रही है। यार आ ही नहीं रही। इसे मैं ट्राई करती हूँ। यार खुजली हो रही है ना लेकिन इरिटेट हो रहा है, बट आ ही नहीं रही है। मेरे नोज रेड हो चुकी, लेकिन अभी तो बहुत ही ज़बरदस्त का है, बिल्कुल नहीं आ रही है। यार आते आते रुक गई। बिल्कुल नहीं आ रही। आते आते फिर रुक गई, इस बार फिर आते आते रुक गई। मेरे साथ यही हो रहा है। एक छींक तक ऐसे बुलाओगे ना तुरंत कुछ मतलब कुछ मिट्टी वगैरह को क्या बोलते मतलब कुछ डस्ट पड़ जाए तो वो भी अगर मेरी नाक में चली जाए
तो तुरंत आ जाती है, बट इससे आ ही नहीं रही है, पता नहीं। फिर से ट्राई करती हूँ, 5 बार और ट्राई करती हूँ, नहीं हुआ तो फिर नहीं हुआ, 5 तक ही करूँगी और देखती हूँ ये हो पाता है या नहीं हो पाता। मैं तो ऑब्वियसली हालत ख़राब है, नाक वाक पूरे पूरी इरिटेट हो रहे हैं, खुजला रहे, खुजली हो रही है, बट फिर भी देखती हूँ। तो एक बार हो गया है। ये भी नहीं हुआ यार, मुझे बहुत हंसी आ रही है, ऐसे बहुत आ जाती है, तुरंत आ जाती है, लेकिन इसमें आ ही नहीं रही है। यार मेरी फिर से मैं ट्राई करती हूँ। ये हो गया 3। यार अभी तक लाइक नहीं किया तब तो लाइक कर दो वीडियो को, और पहले दफ़ा हो तो चैनल सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है। तो इस लास्ट में मैं देखती हूँ मुझसे हो पाता है या नहीं हो पाता, मतलब आती है ठीक या नहीं आती है, तो मैं ट्राई करती हूँ, ठीक है। आई होप कि आ जाए। अब देखो मेरे ये हाल क्या हो गया। आई तो आई 2-3 बार ही छींक आई, वो जब 5 बार लास्ट में की उसमें आई, तो आई होप ये बहुत ही टफ था और बहुत ही फ़नी तो मुझे कहीं से नहीं लगा, लेकिन हाँ मेरे लिए बहुत ही ये टफ था, क्योंकि आप देखो मेरे नाक के हाल क्या हो गया। तो मेरे लिए ये चैलेंज मुझ पर बहुत ज़्यादा भारी पड़ा है, और मेरे नाक देखोगे ना बहुत अभी तो नॉर्मल हो चुका है। मुझे मतलब ठीक तो आई नहीं, आई भी तो 2 से 3 दफ़ा आई, और मेरे अभी तक मेरे नाक में इरिटेशन हो रहा है, मतलब वो खुजलाहटपन होता है ना वो हो रहा है, और मैं इसे बता भी नहीं सकती। तो मैं इसे फ़नी वे में ली थी, बट कोई नहीं, होता है इतना तो लाइफ में इसलिए बनता है। तो आई होप कि मेरी वीडियो आपको फ़नी लगी हो, मुझे तो नहीं लगा फ़नी, बाकी आपको फ़नी लगी हो तो फ़नी लगी हो, या फिर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, तो आपके लिए इतनी मेहनत से चैलेंज की और ठीक को बुलाने की कोशिश की, बट ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो आई होप कि एंजॉय किए होंगे। तो मैं चलती हूँ नेक्स्ट चैलेंज के लिए, तब तक अपना ख्याल रखो। बाय बाय।